औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज 21 तारीख जुमेरात का दिन है, 9वां महीना है 2023। माशाअल्लाह आज अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर गोट फार्म ने आप दोस्तों के लिए ऐसा शौकिया माल लाया है, हर क्वालिटी का, हर किस्म का, ऐसा जानवर जो नहीं है जो मेरे पास नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हर जानवर, हर क्वालिटी का जानवर भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। तो आइए बिस्मिल्लाह शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह पढ़कर अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके स्टार्ट करते हैं। आज इंशाल्लाह शौकीनों बस दीदार करो और फ़ोन करो, अख्तर भाई भिजवा दो, ऐसा जानवर लाया हूँ आप दोस्तों की मोहब्बत में। और मैं शुक्रगुज़ार उन दोस्तों का हूँ जो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे चैनल शौक़ से देखते हैं, जो मेरी वीडियो का इंतज़ार करते हैं। मैं खुश नसीब बंदा हूँ जो मुझे इतनी मोहब्बत मिलती है। अल्लाह पाक मदीने वाले सरकार के सदके आबाद हो, आबाद रहो दोस्तों। और जो बैरूनी मुल्क से मुझे देखते हैं, बहरहाल मुझे इज़्ज़त देते हैं, इनकी तो मैं बहुत दोनों हाथ से उनको सलाम, क्योंकि इतनी मोहब्बत करते हैं। अल्लाह पाक उनको सदा खुश रखे बच्चों के साथ। तो आइए देखते हैं दोस्तों, शुरू करते हैं। जी दोस्तों, देखें आज अख्तर गोट फार्म आप लोग के लिए एक बकरा लाया है, इंतहाई वज़नी, जिसका नकोड़ चेक करें माशाल्लाह, कोई दब्बा नहीं आया है दूसरे किस्म का, मगर पूरा वाइट अल्हम्दुलिल्लाह। घुमाए बकरे साइड पे, माशाल्लाह माशाल्लाह। दांतों में दोस्तों 6 है, मगर बकरी लगानों में ऐसा है दोस्तों, किसी दोस्त को बकरियों के लिए चाहिए तो बीडर मेरे पास आज अच्छा आया है माशाल्लाह। बहुत लंबा चौड़ा झालर, इंतहाई खूबसूरत माशाल्लाह। नकोड़ आपके सामने ज़रा देखें, चेहरा देखें माशाल्लाह। ऐसा ही बकरा इससे कम था दोस्तों, मुझे हैदराबाद बकरा मंडी में उसका 1,40,000 बता रहे, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास वो रेट नहीं है जो आप लोगों को डरा दूँ पहले से ही दोस्तों। इसका सिर्फ़ और सिर्फ 90,000 माशाल्लाह। इसका चेहरा देखें, नकोड़ देखें, वज़न देखें अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले अपना नंबर बताते हैं, 0315 24 91 432। अख्तर गोट फार्म। छोड़ दें बकरे को, छोड़। माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों, सिर्फ़ और सिर्फ 90,000। दांत खोल के दिखा देता हूँ ज़रा दोस्तों, दांत को देखें इंशाल्लाह। इसका चेहरा देखें, वज़न, इसका वज़न तकरीबन जिंदा वज़न मेरे ख्याल से तो 120-130 किलो होगा दोस्तों। ये दांत ज़रूर देखें दोस्तों, जिससे भी लें दांत ज़रूर देखें। ये सौदा आप करते हो, आप पैसे देते हो, अपना चीज़ नुक्स आगे की टांगे पीछे की टांगे चला फिरा के देख कर लें। किसी से भी लें, चाहे मैं हूँ चाहे कोई और, कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं है दोस्तों। हर कोई 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। अपने पैसे देते हो, अपनी कमाई देते हो। इस दौर के अंदर कमाई बहुत हार्ड है दोस्तों, कमाना बहुत दुखी है। तो मैं खुदारा इतना अपील करता हूँ, अपने बच्चों की रोज़ी किसी और के हवाले मत करें, क्योंकि आजकल नुकसान ज़्यादा होता है, मुनाफा थोड़ा ही होता है। तो 90,000 में दोस्तों बकरियों के लिए बेहतरीन चीज़ मेरे पास है। ये बहुत लंबा चौड़ा बकरा आया, किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें। ये देखें, इंतहाई खूबसूरत वज़नी बकरा, किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, दिखा देता हूँ आपको दोस्तों को। ये देखें माशाल्लाह झालर। जी दोस्तों, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म। तो आज मेरे पास एक अबलग बकरी आई है, इंतहाई वज़नी खूबसूरत माशाल्लाह, बड़े पेट की वज़नी बकरी है। कलर देखें, जेनियल कलर में माशाल्लाह लाए हूँ। दांतों में दोस्तों ये भी 6 फुल तैयारी पे, किसी दोस्त को चाहिए। रेट इसके ना 1.5 लाख है ना 1,40,000 दोस्तों। सिर्फ़ और सिर्फ आप दोस्तों की मोहब्बत में रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगी। 1 लाख रुपए की होगी दोस्तों, 1 लाख रुपए में फ़ाइनल। कमी पेशी 1 रुपये की भी नहीं होगी। किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और बच्चों के पैसे इंशाल्लाह। इससे कोई दोस्त बोले ना भाई 80 ले लो, 90 ले लो, मगर नहीं होगा, 95 का नहीं होगा। लाख रुपए से कम नहीं है। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करना। नंबर दिया हुआ है 0330 31 29 735। इस पर रब्ता करें। आजकल मेरा हर बंदा बोल रहे हैं भाई अख्तर भाई आपका जोंग का नंबर नहीं लग रहा है, व्हाट्सअप भी नहीं लग रहा है। तो मेरे सिम में मसला आ गया है, खुदारा पता नहीं कोई मसला नहीं, मुझे कोई समझ में नहीं आ रहा है। काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई आपको कॉल करते हैं मगर नहीं लग रही है। तो जोंग का नंबर ट्राई करें, अगर नहीं लग रहा है तो फिर यू फ़ोन पे रब्ता करें। और व्हाट्सअप मेरा जोंग पे बना हुआ है 0315 वाले पे। तो माशाल्लाह दांत खोल के दिखा देता हूँ, ज़रा देखें माशाल्लाह। बकरी का जोबन देखें, खूबसूरती देखें, वज़न देखें, इसकी पट्टियाँ देखें, कानों की पट्टियाँ देखें। दांत खोले ज़रा, बिल्कुल जवान दोस्तों। इंशाल्लाह नुक्स मेरा है, साफ़ सुथरा जानवर आपका है। ज़रा चलाएँ इधर। नुक्स की मेरी ज़िम्मेदारी है, जो नुक्स होगा छोटा बड़ा वो बताऊंगा भाई इसमें ये नुक्स है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह जो नुक्स होगा वो बताऊंगा हर जानवर को। मगर मेरे पास वो काम नहीं है दोस्तों, धोखेबाजी वाली। अल्हम्दुलिल्लाह मांग कर खा लूँगा आप लोगों से, मगर ये बेईमानी वाला काम मेरे से नहीं होता है। माशाल्लाह फुल जोबन बकरी है माशाल्लाह दोस्तों। उसका नकोड़ चेक करें, इसके कान चेक करें। छोड़ें ज़रा, माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें, माशाल्लाह। छोड़ दे, जाने दे। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह, ये देखें, जाने दे। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह।
जी दोस्तों, तो अभी आते हैं सस्ताई की तरफ। ये देखें माशाल्लाह, इसके साथ कपले, 2 बच्चे हैं, नर मादी बकरी देखें, और 2 बच्चे देखें। दांतों में ये भी 6 हो गई दोस्तों। रेट सिर्फ और सिर्फ मुनासिब 45,000। पंजाब पेशावर वालों के लिए 50,000, कराची वालों के लिए 45,000 दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 45,000। किसी दोस्त को चाहिए तो रब्ता कर सकते हैं, नंबर दिया हुआ है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, जानवर अल्लाह को बिल्कुल ना नुक्स ना फॉल्ट, किसी चीज़ का फॉल्ट नुक्स नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। ये इसका देखें चट्टा, मगर दूध बच्चों को पूरा कर रही है दोस्तों। बच्चे नीचे खुले छोड़ दो, बच्चों को दूध पर अक्सर बोलते हैं भाई दूध हमें चाहिए, दूध आप लोग को नहीं होगा, मगर बच्चों का गुजारा माशाल्लाह अच्छा खासा हो जाएगा, क्योंकि इन बच्चों के पैसे इंशाल्लाह आपको बन जाएंगे। कल को आपको बच्चे कमाएंगे, दोनों नरमादी बच्चे हैं, दोनों के साथ 45,000 रेट। कराची वालों को रक्शे का किराया देना पड़ेगा। और आजकल दोस्तों जिस बंदे ने सौदा मेरे से किया, बहरहाल 2,000 या 5,000 बयाना लगाएगा, फिर जानवर आपके पास आएगा। क्योंकि अक्सर आजकल मुझे जो भी कॉल करते हैं उधर जाके नंबर बंद कर देते हैं। तो बस अल्लाह और उसका रसूल तो देख रहा है, जो भी मेरे साथ करेगा वो अल्लाह पाक देख रहा है। अगर मैं किसी के साथ बुरा करूँगा, मुझे अल्लाह पाक देख रहा है, मेरे ऊपर लालत होगा। अगर मेरे साथ कोई बुरा करेगा, मैं अपने बच्चों की रोज़ी निकालता हूँ दोस्तों। इसमें कोई बुरा, मैं कोई दो नंबर कारोबार तो नहीं कर रहा जो मेरे लोग मेरे साथ फराडगिरी कर रहे हैं दोस्तों। तो ये है कि जो भी मेरे से बुरा करेगा तो अल्लाह पाक उसका रसूल देख रहा है। अगर मैं किसी के साथ कुछ बुरा करके भेजूँगा तो मेरे को अल्लाह पाक देख रहा है दोस्तों। तो इंशाल्लाह ये है कि मैं चीज़ यहाँ से क्लियर भेजूँगा, नुक्स जो होगा आपको बता के भेजूँगा, भाई ये फ़लाना नुक्स इसमें है, बताना मेरा फ़र्ज़ पड़ रहा है। तो सिर्फ और सिर्फ 45,000। किसी दोस्त को चाहिए रब्ता कर सकते हैं। बच्चे छोड़े नीचे और दांत दिखाएं। जी दोस्तों देखें दांत इसके माशाल्लाह 6 पे। किसी दोस्त को चाहिए रब्ता कर सकते हैं। जी दोस्तों, तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो आज मेरे पास एक बकरी ऐसी आई है जिसके साथ बच्चे भी आला हैं और बकरी भी माशाल्लाह। बच्चे नीचे छोड़े देना, नीचे छोड़े माशाल्लाह। इसका एक बच्चा तो ऐसा है, मगर दोनों फीमेल है दोस्तों। इसका ये एक मादी जो ही बच्ची है बड़ी लाजवाब है। बकरी का चड्डा किसी भैंस से कम नहीं है माशाल्लाह। दूध की भी मेरी गारंटी है इस बकरी की दोस्तों। दोनों बच्चे फीमेल हैं इसकी, देखें माशाल्लाह। दूध ये बकरी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल रुका हुआ नहीं है इस बकरी के अंदर माशाल्लाह। इसके बच्चा एक अबलग है, एक कामोरी नासी में, मगर दोनों फीमेल है। इसका एक बच्चा इंतहाई, ये वाली जो फीमेल है बड़ी कीमती है, मगर ये भी अपनी जगह पे अच्छा है माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए तो दोस्तों इसका सिर्फ और सिर्फ 80,000 रुपये हैं, ना 1.5 लाख, ना 1,20,000, ना 1,30,000। ये देखें, अगर सिंध की मंडियों के आप रेट देखो, मैंने कल वीडियो लगाई थी, यकीन कर इतने रेट बता रहे थे, मैं दोस्तों मैं खुद परेशान हो गया इतना रेट सुनकर। ये देखें, मगर ये आपको मैं 80,000 कच्चों से लाते हैं दोस्तों, ढूंढ के हम लोग एक एक करके लेकर आते हैं। आप दोस्तों की मंडी वजह से जाते हैं और आपकी मोहब्बत में शौक़ दिखाने के लिए हम लोग जाते हैं। तो 80,000 में किसी दोस्त को चाहिए। दांतों में 4 है, 6 की तरफ बकरी आ रही है, मगर बहुत खूबसूरत लाजवाब इसके साथ बच्चे हैं। इसके दांत दिखा देता हूँ, इसका चड्डा दिखाते ज़रा, देखें माशाल्लाह। जी दोस्तों देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, देखें दोस्तों भैंस से कोई कम नहीं है। इसके दांत देखें माशाल्लाह, बिल्कुल जवानी खूबसूरत दांत। चले आगे चले माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें, आज लोग की मोहब्बत में, आप लोग की शौक़ दिखाने की वजह से यकीन करो मैं कच्चों से ढूंढ के लोग मेरे दोस्त जाते हैं आपके लोगों के लिए शौक़ दिलाने के लिए जानवर लेकर आते हैं, उनको मैं कमीशन देता हूँ दोस्तों। फिर वो जानवर वहाँ से लेते हैं, फिर मैं मंडी से उठा के लेकर आता हूँ दोस्तों की मोहब्बत में। देखें दोस्तों, देखें माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए तो नंबर यूफ़ोन का भी 0330 31 29 735 मेरा यूफ़ोन नंबर है। 0330 31 29 735। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। जोंग का नंबर तो मेरा चल रहा है, व्हाट्सएप पे भी जोंग का है, मगर यूफ़ोन कॉल किसी को मेरी जोंग नंबर नहीं लग रहे तो आप मुझे यूफ़ोन पे रब्ता कर सकते हैं दोस्तों। तो किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों 80,000 रुपये में ये दोनों बच्चों के साथ है, ना 1.5 लाख ना 1,30,000। किसी और के पास होता है आपको 1 लाख से कम 1 लाख से दोस्तों कम नहीं मिलती है बकरी आपको, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर गोट फार्म आपको 80,000 में दे रहा है, जिसके 2 महीने के बाद 80,000 रुपये के बच्चे हैं। मैं बड़े दावे से कहता हूँ दोस्तों, सिर्फ 1 लाख रुपये की ये बच्ची है, इसकी अगर कोई तैयार करे ना 1 लाख रुपये से जल्दी इंशाल्लाह 3-4 महीने के बाद इसका बड़ा डिमांड होगा। मगर अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों की मोहब्बत में आपकी वजह से सिर्फ 80,000 मुझे अल्हम्दुलिल्लाह सही मिल गई है, इसकी वजह से मैं भी सही दे रहा हूँ दोस्तों। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है। जी दोस्तों, तो आज मेरे पास एक दूसरी बड़े पेट वाली बकरी गब्बन आई है माशाल्लाह, जिसकी पेट के नीचे आप देखें नसें नज़र आ रही है। ये देखें माशाल्लाह,
ये होती है एक ख़ानदानी बकरी की एक पहचान होती है, जिसकी नसें नीचे नज़र आती हैं तो वो एक ख़ानदानी बकरी की पहचान होती है। तो ये माशाल्लाह मेरे पास बकरी आई है, रेट भी बिल्कुल मुनासिब है। किसी दोस्त को चाहिए, गुलाबी में बिस्सर टाइप की बकरी है, मगर बिस्सर टाइप एक होता है, बकरी अच्छी होती है। हम लोग खाली पीली आजकल लाखों रुपये खर्च करके गुलाबी बकरियाँ ले लेते हैं बड़ी, मगर ये चीज़ होती है जो कम खर्चा खाती है और दूध भी अच्छा देती है। तो दोस्तों इसका सिर्फ और सिर्फ 55,000 इस बकरी का, ना 70,000 ना 80,000, सिर्फ और सिर्फ 55,000 में ये बकरी आपको अख्तर गोल्ड फार्म दे रहा है। बड़े पेड़ की बकरी, समझे। ये देखें माशाल्लाह, इसका वज़न देखें, नीचे जा रहा है वज़न। दांतों में दोस्तों ये भी 6 हो गई। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। माशाल्लाह गुलाबी बकरी बहुत खूबसूरत आई है माशाल्लाह, बिस्तर टाइप में बड़े पेड़ की बकरी। किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 55,000 माशाल्लाह। देखें, किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें, नंबर मैंने दिया हुआ है। देखें दोस्तों, उसकी चाल देखें, वज़न देखें माशाल्लाह, घर की पली हुई बकरी है माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, तो किसी दोस्त को चाहे तो जल्द से जल्द रब्ता करें माशाल्लाह अख्तर गोल्ड फार्म से माशाल्लाह। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है वो भी दिखा देता हूँ माशाल्लाह। इसके लिए जल्द से जल्द रब्ता, जो पहले कॉल करेगा दोस्तों उसको मिलेगी इंशाल्लाह। जाने दे। देखें नस्लेदार आ रही है तो ये ख़ानदानी बकरी की पहचान होती है जी दोस्तों। तो आज एक दूसरी भी बकरी मेरे पास आई है, जिसके पेट का वज़न बहुत बड़ा है माशाल्लाह। बहुत वज़नी बकरी है, लंबी चौड़ी बकरी है, घर की पली हुई बकरी है माशाल्लाह। वज़न इंतहाई बड़ा है। बकरी 2 तो बच्चे पक्के देगी, मगर 3 भी अल्लाह के हुक्म से हो सकता है दे, क्योंकि पेट इसका बहुत वज़न नीचे है। कलर देख सकते हैं आपके सामने, दांतों में ये भी 6 है। और दोस्तों इसका भी रेट सुनोगे आप हैरान हो जाओगे, बिल्कुल जायज़ रेट है माशाल्लाह। चड्डा देखें माशाल्लाह इस बकरी का नीचे, ये बकरी ऐसा चड्डा उतारे कि वाकई बोलोगे अख्तर भाई आपने हमें चीज़ दी है। रेट सिर्फ और सिर्फ 55,000 दोस्तों। कराची वालों के लिए 55,000, और पेशावर, पंजाब, स्वात वगैरह उनके लिए, चकवाल, उनके लिए सिर्फ और सिर्फ 60,000 और 57,000। 1,000 रुपये किराया भी लगेगा, उनको 58,000 रुपये की पड़ेगी दोस्तों। तो ये है कि तो 1,000 का मसला नहीं है, 57,000 रुपये की पड़ जाएगी उनको। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। आखिर में दान भी दिखा देता हूँ, और बकरी का तो चड्डा दिखाएं ज़रा माशाल्लाह। बकरी का ज़रा लिया, ये देखें माशाल्लाह दोस्तों, खाने पीने में बिल्कुल VIP है। ये चड्डा है इसका दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह का चड्डा, और बनाएगी मज़ीद। दांत खोलें, ये देखें दोस्तों इसका दांत सही तरह देखा। ये दांत है असल में ये घिसे हुए हैं, कोई बबूर खाती है, कोई क्या खाती है, उसकी वजह से दांत के घिस गए हैं, मगर बकरी जवान है दोस्तों। ये है कि सिर्फ और सिर्फ 55,000 में जल्द से जल्द रब्ता करें। अख्तर गोल्ड फार्म से आपको अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा शौक दिखाते रहे और ऐसी वारे वाली बकरियां देते रहे दोस्तों। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है वो दिखा देता हूँ जी दोस्तों। तो एक दूसरी बकरी भी अल्हम्दुलिल्लाह वारे वाली आ गई, जिसके साथ माशाल्लाह फ़ीमेल बच्ची है, समझे, एक बच्चे के साथ है माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए तो इसके लिए भी रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। चड्डा भी दिखा देता हूँ इसका, सही तरह आपको चला फिरा के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इसके साथ फ़ीमेल बच्ची है माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए तो ये भी रेट बिल्कुल मुनासिब है माशाल्लाह। इसके 45,000 रुपये दोस्तों, 45,000। और कराची वालों के लिए 45,000 रुपये हैं, और पंजाब वालों के लिए 50,000 रुपये दोस्तों। इसके साथ फ़ीमेल बच्ची है। अच्छा, ये बच्चों में भूल गई है, पकड़ के पिलाना पड़ेगा, मगर हो सकता है अलग जाके जगह तब्दील करेगी तो हो सकता है बच्चा उठा लेगी। इधर बच्चे ज़्यादा है, भूल गई है, बताना फ़र्ज़ पड़ रहा है, ठीक है। तो ये कि बच्चा पकड़ के पिलाना पड़ेगा इसको। इसके साथ फ़ीमेल बच्ची है, चिल्ला रही तो है देखकर, मगर ये कि थोड़ा भूल चुक हो गई है, तो इसीलिए आगे हटे, जाने दे, बगे बगे माशाल्लाह माशाल्लाह। दांतों में ये भी 4 है, 6 की तरफ आ गई है। इसका चड्डा दिखा देता हूँ, इसका बच्चा भी करीब से दिखा देता हूँ दोस्तों। ये माशाल्लाह इसके साथ फ़ीमेल बच्ची है, पटेरी बच्ची आ गई है। बकरी माशाल्लाह ये कपली नस्ल में है। ये देखें, इसका चड्डा भी दिखा देता हूँ सही तरह। बच्चा नीचे छोड़ें, ये कि चिल्ला रही है सामने देखकर इसको, मगर ये कि भूल चूल हो गई है। बच्चा इसका अपना ही है दोस्तों। जरा चड्डा दिखा, ये देखें दोस्तों इसका चड्डा माशाल्लाह। दांत दिखो लें, ये देखें दोस्तों दांत इसके माशाल्लाह। तो किसी दोस्त को चाहिए तो रब्ता कर सकते हैं दोस्तों। छोड़े बकरी को जाने दे दोस्तों। आज आखिर में एक धमाका ऑफर भी दिखाऊंगा, वो भी देखना। एक मेरे पास आज चीज़ ऐसी आई है जो देखकर देखने वाले खुश हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो वो आखिर में दिखाऊंगा, दीदार कराऊंगा आप दोस्तों को जी दोस्तों। तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो दोस्तों ये वही बकरी है जो कल हैदराबाद बकरा मंडी में मैंने जिसकी वीडियो बनाई थी, वही है दोस्तों माशाल्लाह। मगर मैंने सौदा इसका कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए तो रब्ता कर सकते हैं दोस्तों माशाल्लाह। इंतहाई खूबसूरत, तो माशाल्लाह दांतों में 4 है। इसका चड्डा भी बहुत खूबसूरत है। बकरी भी बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। चाल देखें सिर्फ दोस्तों, इसकी चाल भी बहुत खूबसूरत है। ज़रा चड्डा दिखा देता हूँ माशाल्लाह दोस्तों। इसका चड्डा ज़रा देखें
जी दोस्तों का चड्डा ज़रा देखें माशाल्लाह, ये देखें नासी कामोरी दांत ज़रा खोले माशाल्लाह, दांत दिखाए दोस्तों को, दांत इसके ना 90 ना लाख, ठीक है, सिर्फ़ और सिर्फ 80,000 दोस्तों, 80,000। किसी दोस्त को चाहिए तो माशाल्लाह इसकी चाल देखें, चाल ही पता पड़ता है। तो दोस्तों 80,000 में किसी दोस्त को चाहिए तो रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी ऑफ़र है। यकीन करो दोस्तों, मंडी के अंदर बहुत रेट बोलते हैं, बहुत रेट बोलते हैं, हम खुद परेशान हो जाते हैं। उधर लेने के लिए मगज़मारी करना पड़ता है बड़ा। दोस्तों आप लोग अगर मंडी जाओगे ना, यकीन करो दोस्तों, उधर बड़ा मगज़मारी, आप पर्ची वाले के चक्कर में पड़ जाओगे। पागल जानवर दे देते हैं, टीका लगा कर देते हैं। अच्छा दूसरी बात यह है कि जिससे भी लें भाई, डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान से बरल उनकी लोकेशन से बचना। सिर्फ का सिंध का माल सिर्फ सिंध में बताया जाता है, बकाया पंजाब को जानो आप जानो, मगर सिंध की बकरियाँ सिर्फ सिंध में पाई जाती है दोस्तों माशाल्लाह। कान से छोड़े बकरी को, जाने दे, जाने दे माशाल्लाह। चाल देखें खाली बकरी की दोस्तों। जी दोस्तों ये देखें माशाल्लाह, दूसरी एक बकरी आ गई है माशाल्लाह, बिस्सर टाप की बकरी है माशाल्लाह, जिसका चड्डा और इसका एक बच्चा है माशाल्लाह, मादी नहीं सॉरी नर बच्चा है इसके साथ माशाल्लाह। ये देखें ताज़ी सुई है, इसका मेल भी अभी तक लगे पड़े हैं, देख रहे हो ये मेल ये लटक रहे हैं। इसका चड्डा दिखाएं और दाम दिखाएं दोस्तों को ज़रा माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों इसका चड्डा माशाल्लाह, लाख रुपये वाला बकरी का भी चड्डा ऐसा नहीं होगा दोस्तों। इसका दाम देखें माशाल्लाह, ये देखें बच्चा उठाएं ज़रा, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह। रेट सुनोगे हैरान हो जाओगे दोस्तों, 45,000, ना 70 ना 80, सिर्फ और सिर्फ 45,000। आज आप लोग के लिए VIP ऑफर है दोस्तों। जो चीज़ सस्ती मिलती है तो सस्ती देते हैं, जो महंगी आती है दोस्तों ऊपर से तो वो महंगी देनी पड़ती है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में जल्द से जल्द रब्ता करें अख्तर गोट फार्म से माशाल्लाह। ऐसी चीज़ आपको दिखाता रहूँ। और अख्तर गोट फार्म है जो आपको हर क्वालिटी हर जानवर दिखाता है, कामोरी से लेके पटेरी से लेके ऊँटनी से लेके झातन से लेके, आज आपको ऊँटनी भी दिखाऊंगा। ऊँटनी क्या होती है दोस्तों, इंशाल्लाह आज ऊँटनी नस्ल का जानवर भी लाया हूँ और मुंद्रा भी लाया हूँ। मुंद्रा असल पंजाब, जो जेनियल जो इधर कोई लेता भी लाता भी कोई नहीं, ऐसा चीज़ वो अख्तर गोट फार्म लाया आज। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, इंतज़ार करें, जाना कहीं नहीं, आज तो और मज़ीद ऑफर हैं देखें। जी दोस्तों आज तो झातन के भी रेट गिर गए। आज अख्तर गोट फार्म आपको लिए फ्री ऑफर है, समझो दोस्तों, आधी कीमत वाली ऑफर है दोस्तों। आज तो अख्तर गोट फार्म ने आपके लिए झातन के रेट भी गिरा दिए, जैसे जिसके रेट आसमान में थे आज रेट और उनका भी आपके लिए समझो कुछ भी नहीं होगा दोस्तों। तो आज मैंने एक झातन लाई है जिसकी माशाल्लाह बिल्कुल तैयारी पे है, दांतों में 4 6 की तरफ आने वाली है और माशाल्लाह रेट सिर्फ और सिर्फ 50,000, ना 90 ना लाख ना 80, सिर्फ और सिर्फ 50,000 दोस्तों। और ये बकरी ऐसा चड्डा उतारेगी जो आप हैरान हो जाओगे। अख्तर भाई वाकई आपने जो चीज़ बोला वही चीज़ था माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वही चीज़ निकली अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे भरोसे पे आप ले लो, मेरे भरोसे पे ले लो इंशाल्लाह। वाकई बोलोगे अख्तर भाई आपने चीज़ दिया माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी बकरी है माशाल्लाह दी आपने और रेट भी मुनासिब है। तो आज 80 वाली 90 वाली बकरी सिर्फ और सिर्फ 50,000 में जल्द से जल्द जो पहले फ़ोन करेगा उसको मिलेगी। सस्ती मिली है दोस्तों तो मुझे भी सस्ती देना पड़ रहा है। तो ये कि 50,000 में आपके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ़र, समझो। ये दोस्तों किसी और के पास हो तो इसका आपको 90 बोलते 80 फाइनल बोलते, मगर मैंने आपको ऐसा रेट बताया सिर्फ और सिर्फ 50,000 दोस्तों, 50,000। जल्द से जल्द रब्ता करें माशाल्लाह अख्तर गोट फार्म से और ये बकरी अपने आप पास बुला लें। ये देखें दोस्तों, छोड़ दे, जाने दे बस। जी दोस्तों ज़रा दांत खोल के दिखा देता हूँ और इसका चड्डा दिखा देता हूँ माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह नुक्स से पाक है। ये देखें दोस्तों 6 हो गई है दोस्तों, 6 हो गई है। चड्डा देखें माशाल्लाह बिल्कुल क्लियर चड्डा है माशाल्लाह, अभी और भरेगी उधर लेके माशाल्लाह। जी दोस्तों तो ऊँटनी चीज़ आ गई है मेरे पास, देखें माशाल्लाह ऊँटनी। ये फीमेल बच्चा नहीं है, नर बच्चा है माशाल्लाह, मेल बच्चा है और ये ऊँटनी नस्ल है माशाल्लाह। इसकी गर्दन की ऊंचाई देखें, इसका छोटा मुंह देखें, बिल्कुल ऊँटनी नस्ल है। किसी दोस्त को चाहिए तो दोस्तों इसका कलर देखें, ये इतना बड़ा कद उठाएगा आप बोलोगे अख्तर भाई वाकई क्या चीज़ आपने मुझे दे दिया है। ये देखें दोस्तों इसका चेहरा देखें, बिल्कुल गर्दन लंबी दुम्ब लंबी और ये ऊँटनी नस्ल को कहला जाता है माशाल्लाह। देखें ये इसका कलर देखें, ज़रा पकड़ें, ज़रा पकड़ें, ज़रा दोस्तों को खासियत दिखाऊँ ये ऊँटलियाँ क्यों हैं। इधर पकड़े ज़रा, देखें इधर नीचे, ये देखें दोस्तों अभी दिखाता हूँ आपको दोस्तों। इसका छोटा मुंह जो ये देखें, ये छोटा मुंह, ये ऊँटनी है, उसकी गर्दन की ऊंचाई देखें ज़रा, लंब बिल्कुल पतला गर्दन है इसका। किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों इसका सिर्फ और सिर्फ 22,000 रुपये फाइनल। ये देखें इसकी खूबसूरत देखें और इतना कद उठाएगा कि आपकी सोच से भी ज़्यादा। ऐसा माल दोस्तों कोई लावे तो पता पड़े ना, एक किस्म का माल तो हर कोई लाता है, हर क्वालिटी का जानवर जो लाए इसको सलाम करूँगा मैं।
ये अख्तर गोट फार्म है जो आपके लिए हर क्वालिटी, हर किस्म का हर जानवर लाता है दोस्तों, सिर्फ़ और सिर्फ 22,000। ये देखें इसकी गर्दन की ऊंचाई देखें, इसकी चाल देखें, देखें माशाल्लाह दोस्तों, सिर्फ़ और सिर्फ 22,000। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। तो आइए देखते हैं दोस्तों, अभी सब्र करें, अभी और ऑफरें हैं और माल है और ऐसी चीज़ें जो लाने वाले को सलाम, वो भी पीछे पड़ी हुई हैं दोस्तों। जी दोस्तों ये देखें आज एक अजीब नस्ल की टेढ़ी बकरी देखें, कलर देखें कमांडो कलर अबलग, और इसके साथ 2 बच्चे वो भी अबलग। ये देखें दोनों नर बच्चे हैं, किसी दोस्त को चाहिए माशाल्लाह जल्द से जल्द रब्ता करें दोस्तों। काफ़ी ऑफर है। अख्तर भाई अच्छी चीज़ लाओ, तो अच्छी चीज़ ढूंढना पड़ता है दोस्तों, एक दिन के अंदर अच्छी चीज़ नहीं आती, उसमें ढूंढना पड़ता है। दोनों बच्चे अबलग, दोनों वाइट मुँह वाले माशाल्लाह अबलग बच्चे दोनों दोस्तों ऐसा चीज़ कोई लाए ना, सलाम करो उनको। खाली पीली ऐसी हर क्वालिटी तो नहीं ला सकता है कोई दोस्तों, हर जानवर नहीं ला सकता है कोई, ये ढूंढ कर लाना पड़ता है, एक एक करके मैच मिलाना पड़ता है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 45,000 रेट एक होगा, कमी पेशी नहीं होगी। ये समझो बच्चों के पैसे ले रहा हूँ, बकरी का पैसा नहीं ले रहा हूँ दोस्तों, ये बकरी के पैसे नहीं ले रहा हूँ, मैं बच्चों के पैसे ले रहा हूँ। ये बच्चे छोड़े नीचे, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह 45,000। चेहरा दिखाए बकरी का, चेहरा दिखाए बकरी का माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, दांत खोले, बकरी को सिर्फ चमड़े का टीका लगा देना इंशाल्लाह, फिर बोलना अख्तर भाई आपने क्या मशवरा दिया हमें। इंशाल्लाह बकरी को आप चमड़े का टीका लगा देना इंशाल्लाह, उसके बाद बकरी आपका बहुत। बच्चे इधर छोड़े नीचे, छोड़े बच्चे नीचे। ये देखें दोस्तों बच्चों का कलर देखें माशाल्लाह, दोनों अबलग फ्रेंड में। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। बकरी को चमड़े का टीका लगा को और इसका कलर एक अजीब बन जाएगा इंशाल्लाह, अपने कलर में अपने जोबन में आ जाएगी। सिर्फ और सिर्फ 45,000। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। जी दोस्तों तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म, तो आप अब आ रहे हैं एक असल मुंद्रा मेरे पास आया है, दुम्बा, जिसका एक खूबसूरती हैरत अंगेज़ माशाल्लाह, जिसका चेहरा देखें चमक रहा है चांद के तरह माशाल्लाह। असल मुंद्रा बच्चा मेरे पास आया, जिसका नकोड़ देखें बिल्कुल तोता है, तोता। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह। शौकीनों आज आ जाओ सामने, आ जाओ सामने। दांतों में 4 है। किसी को कुर्बानी के लिए चाहिए तो फिर भी सही है, किसी को अगर शौक़ के लिए दुम्बियों के लिए चाहिए तो फिर भी सही है। वैसे दरवाजे के सामने बांधने के लिए रखो तो समझो जवाब ही नहीं है इसका दोस्तों। ये देखें इसका चेहरा देखें खाली माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। और रेट दोस्तों इसका सिर्फ और सिर्फ 65,000 में किसी दोस्त को चाहिए तो फ़ोन करें जल्द से जल्द माशाल्लाह। ऐसी चीज़ों के लिए अख्तर गोट फार्म के लिए रब्ता करें। इसका तोता देख ज़रा, चेहरा तो देखें क्या चीज़ है ये अल्लाह ताला ने बनाया क्या है, ज़रा देखें तो सही माशाल्लाह। बिल्कुल देखें जैसा कोई ट्रक का मुंह आगे, देखें ऐसा नहीं लग रहा है दुम्बा, ऐसा लग रहा है जैसा ट्रक का मुंह होता है, जो बड़े बड़ी ट्रकें चलती हैं उनका मुंह ऐसा ही होता है लंबा आगे से, मगर इनका देखें माशाल्लाह। देखें, ये देखें दोस्तों, खूबसूरती की हद हो गई दोस्तों इनकी। इसके बच्चे निकालो और ये शौक दरवाजे के सामने भी बंधा होगा तो 4 देखेंगे वाकई किसी शौकीन ने चीज़ बंधा हुआ, कोई मामूली चीज़ नहीं है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 65,000। ऐसा जा रहा है जैसे कोई शेर जा रहा है, देखें कोई दुम्बा नहीं है, शेर है, शेर दोस्तों। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। और दांतों में 4 है दोस्तों, दांतों में 4 हो गया, फुल जवानी में आ गए। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। अख्तर पहले जो फ़ोन करेगा उसके ये नसीब में होगा इंशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों। जी दोस्तों तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म, तो आज हमारे पास एक ऐसी चीज़ें आई हैं, कामोरी बच्चे आए हैं माशाल्लाह, एक नंबर क्वालिटी के, जिसकी गर्दनें देखें ऊंची, देखें माशाल्लाह, दुम्ब देखें, चेहरे देखें माशाल्लाह। ये देखें नकोड़ चेक करें माशाल्लाह, लंबाई गर्दन की खाली ऊंचाई देखें और कानों की पट्टियां देखें माशाल्लाह। दोनों एक नंबर क्वालिटी के, एक 4 महीने का, एक 3 महीने का, मगर दूंगा दोनों दोस्तों इकट्ठे दूंगा क्योंकि मैंने एक ही मालिक से लिए हैं, महंगे उठाए हुए हैं क्योंकि ऐसी चीज़ें महंगी। अक्सर जानवर तो आप बहुत देखते हो, कामोरी देखते हो, मगर इसकी दुम देखें, ये होती है उठान। अभी आप छोटी दुम वाले ले लेते हो, बोलते कामोरी ले लिया, मगर ये पता नहीं होता इनमें खासियत क्या होती है। इनमें सींग देखने पड़ते हैं, इनकी कानों की पट्टियाँ देखनी पड़ती है, इनका दुम का उठना देखना पड़ता है। इनकी असल खूबसूरती होती है दुम्ब और कान और चेहरा और सींग होते हैं दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, दोनों का रेट सिर्फ और सिर्फ 90,000, दोनों का 90,000, दोनों का 90,000। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। नंबर 0315 24 91 432। एक यूफ़ोन नंबर भी है 0330 31 29 735। अगर अलग से लोगो तो दोस्तों ये 55 का बड़ा वाला पड़ेगा, वो वाला पड़ेगा 40,000 रुपये का, ठीक है।
दोनों लोगे तो ये आप लोग के रोड में एक फ़ाइनल रेट है भाईजान। किसी दोस्त को चाहिए तो रब्ता कर सकते हैं। दोनों लोगे दोस्तों 90,000 रुपये के पड़ेंगे, एक ही रेट फ़ाइनल। किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें। ऐसी चीज़ों के लिए अख्तर गोट फार्म आपको शौक दिखाता रहूँ और ऐसे जानवर आपके लिए लेता रहूँ दोस्तों। ये देखें माशाल्लाह, ये मैडम अभी अलग अलग से दिखा देता हूँ ज़रा इसको, ज़रा माशाल्लाह इसको देखें ज़रा, ये देखें माशाल्लाह जी दोस्तों। अभी ये देखें माशाल्लाह, ये देखें। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें माशाल्लाह। दोनों के 90,000 फ़ाइनल रेट है दोस्तों, फ़ाइनल रेट है माशाल्लाह जी दोस्तों। तो देखें आज अख्तर गोट फार्म आप ले लाया है दुम्बी, जिसके साथ 2 बच्चे दुम्बी लाया हूँ, 2 बच्चे वाली। अक्सर एक बच्चे देती है दुम्बी, मगर आज मैं आप लोग के लिए लाया हूँ 2 बच्चे वाली दुम्बी। ये उनके लिए अच्छी है जो माजूर हैं, जिनको मालिश करने के लिए भाई दुम्बी का दूध बोला हुआ डॉक्टरों ने, उनके लिए बेहतरीन। किसी को कमर में दर्द, किसी को जोड़ों में दर्द, तो उनके लिए बेहतरीन चीज़। बच्चे थोड़े नीचे, दोनों बच्चे ब्लैक नर मादी, दोनों बच्चे ब्लैक नर मादी माशाल्लाह दोस्तों। ये आप रखोगे इंशाल्लाह तबीयत खुश हो जाएगा। काफ़ी नए दोस्त यकीन करो बकरियों के ऊपर बहुत खर्चा करते हैं, बकरियां के वजह आप ये जानवर ये ले लो, इनमें खर्चा भी कम है, मगर ये है कि ये जानवर भी समझो फ़कीर जानवर है माशाल्लाह। ये बड़े दरवेश जानवर है। दोनों बच्चे नर मादी, इसका दूध भी कल को काम आएगा माजूर बंदों के लिए। किसी को मालिश करना हो, किसी को जोड़ों में दर्द हो, उसके लिए बेहतरीन। दांतों में 4 है, 6 की तरफ आ गई। दोनों बच्चे नर मादी, सिर्फ़ और सिर्फ 60,000, सिर्फ़ और सिर्फ 60,000। जिसका दूध देखें माशाल्लाह। भैंस का दूध आप 1 किलो ले लो और दुम्बी का दूध आधा किलो, दोनों बराबर होगी, क्योंकि दुम्बी का दूध बहुत गाढ़ा होता है और ताकत वाला होता है दोस्तों। भैंस के दूध में से दुम्बी का दूध बहुत ताकत वाला होता है। तो किसी दोस्त को चाहिए तो 60,000 रुपये। बच्चे छोड़े नीचे, दांत नहीं मार जानवर को। तो ये माशाल्लाह 60,000 में किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। दोनों बच्चे बच्चे तो नीचे छोड़ें, दोनों बच्चे। अगर आप अलग से बच्चों के मालूमात करो, बच्चों का आजकल रेट क्या बोल रहे हैं दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह। दोनों बच्चे नर मादी, दोनों बिले पूरे। छोड़ दे माशाल्लाह। मुंदरी दुम्बी है, किसी दोस्त को चाहिए काली मुंदरी, जल्द से जल्द रब्ता करें दोस्तों। ये देखें माशाल्लाह, देखें दोस्तों भैंस के तरह इसके देख। मैं ज़रा एक दूसरी खासियत दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को, टांग ऊपर कर जानवर का। ये देखें भैंस का ऐसा निप्पल होता है नहीं होता है दोस्तों। ये देखें जैसे भैंस का निप्पल होता है बिल्कुल उसी तरह इसकी जो दुम्बी का जो ये निप्पल बना हुआ है दोस्तों, इसको बोलते हैं जानवर। ये होती है खासियत दोस्तों। खाली ऐसे मामूली चीज़ लोग दिखा देते हैं और बड़ी तारीफ़ें करते हैं। देखो ये जैसे कोई भैंस का निप्पल देख रहे हो, देखें ये माशाल्लाह ऐसा लग रहा है कोई भैंस का निप्पल है। ये गाय का ऐसा लगता है जैसा गाय है, तो ये दुम्बी का निप्पल है। लोग जो बोलेंगे भैंस का है माशाल्लाह। ज़रा उठाए ऐसा चीज़ जो लावे इसको सलाम करूँगा दोस्तों। तो ये देखें माशाल्लाह। तो 60,000 में किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें जी दोस्तों। तो माशाल्लाह आज मेरे पास लड़ाई वाला दुम्बा आया है। किसी दोस्त को चाहिए तो लड़ाई वाला दुम्बा भी मेरे पास आ गया है। किसी दोस्त को चाहिए, दांतों में 2 है, बिल्कुल VIP चीज़ आ गई है। तो काफ़ी दोस्त बोलते हैं लड़ाई वाला दुम्बा लाओ। दोस्तों आज मेरे पास एक आ गया है माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों देखें इसकी खूबसूरत, देखें सींग देखें माशाल्लाह, इसका स्टाइल देखें सींगों का। खाली दोस्तों इसका 35,000 रुपये। किसी दोस्त को चाहिए 35,000 रुपये का, सिर्फ़ और सिर्फ 35,000 में ये लड़ाई वाला दुम्बा अख्तर गोट फार्म आपको दे रहा है। सिर्फ़ और सिर्फ 35,000, सिर्फ़ और सिर्फ 35,000 में किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता। छोड़ दे, जाने दे इधर। ये देखें दोस्तों, जाने दे माशाल्लाह माशाल्लाह। पूरा शेर लग रहा है, शेर। जाने दे। तो दोस्तों वीडियो का एंड हो गया। दुआ में याद रखना अल्लाह पाक आपके बच्चों का साया आप पर रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी पर आप रखे। एक आखिर में और भी है, उसका भी दीदार करा देता हूँ जी दोस्तों। ये टेडी बच्चा मेरे पास ये 0 साइज़ वाला खड़ा है। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। ये 0 साइज़ वाला मेरे पास अभी तक खड़ा हुआ है, सिर्फ़ और सिर्फ 22,000 है। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें माशाल्लाह। ये 0 साइज़ वाला टेढ़ा मेरे पास खड़ा होता। अच्छा बने, ये देखें माशाल्लाह, सिर्फ़ और सिर्फ 22,000। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। भले बने, ये देखें दोस्तों जी। वीडियो का एंड हो गया। दुआ में याद रखना अल्लाह पाक खुश रखे, अल्लाह पाक आबाद रखे आप लोग को, और मदीने वाला सरकार आपके ऊपर राज़ी हो, राज़ी है। और अल्लाह पाक आपके साया आपके बच्चों पर रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी पर आपके ऊपर रखे। दोस्तों कोई गलती खता हुई तो मादरत चाहता हूँ, और गलती से अल्लाह बचाए भी इंशाअल्लाह। आप दोस्तों की मोहब्बत और सपोर्ट है जो अल्लाह पाक चला रहा है। और बाहर मुल्क वालों का शुक्रगुज़ार हूँ जो मेरी वीडियो शौक़ से देखते हैं, जो इंतज़ार करते हैं। अल्लाह पाक उनको खुश रखे, आबाद रखे। परदेश में अल्लाह पाक उनका हमेशा इनको खुश रखे, उनको बीमारियों से अल्लाह पाक बचाए। बहुत मोहब्बत देते हैं। तो वीडियो को एंड करते हैं। दुआ में याद रखना। अस्सलाम वालेकुम।
सदा खुश रहो, आबाद रहो। और मेरे तरफ से 12 रबी अव्वल का महीना भी सबको मुबारक हो।